तालियां बजाएं, बच्चों का उत्साह वर्धन करें। हिमालय की परंपरा गंगोर नृत्य की यहाँ प्रसिद्धि है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस नृत्य का प्रस्तुतिकरण हो चुका है खंडवा के द्वारा। आप सभी से निवेदन है कि जोरदार तालियां बजाएं हमारे नृत्य के लिए। हिमालय की शान, हिमालय की गौरव गंगोर नृत्य।